ये मेरी दुकान है, यहाँ मैं काम करता हूँ। ये मेरा कंप्रेसर है भरने का। ये मेरी दुकान है पूरी। ये गोल का डब्बा रखा है और चाय पाना है। ये ऑल कीप है। ये सब सामान है मेरा दुकान में लेके फेंके। ये मेरा पूरा सामान है। आगे का नज़ारा देखिए, दिखाते हैं आपको। यहाँ पर अभी गर्मी बहुत है। कुछ टाइम बाद पानी बरसेगा। ये आगे का नज़ारा है। ये तसला है, पानी रखा है पंचजेल का। देखिए कि जैसे घाम पड़ रही है, 4 बजे से पानी बरसेगा। है नीम का पेड़ अपना। यहाँ पर आदमी बैठते हैं। यहाँ ये नल की डीपी है, पर नल जलते हैं। मोटर लगी है उसके पास। एक पूरी दुकान है हमारी। यहाँ पर हम बैठते हैं। आज की वीडियो यहीं खत्म हो चुकी है।